आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन रिंग ट्यून को कैसे चेंज किया जा सकता है और डिफरेंट कॉन्टैक्ट्स पर डिफरेंट रिंग ट्यून्स नोटिफिकेशन कैसे लगाई जा सकती हैं। अब सवाल ये होता है कि हम हर कॉन्टैक्ट पर अलग अलग नोटिफिकेशन रिंग ट्यून क्यों लगाएं। देखिए, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आपको कोई पर्सन मैसेज करता है और आप वो मैसेज देखकर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते और आप चाहते हैं कि कोई ऐसा तरीका हो कि जिससे आपको पता चल जाए कि किसका मैसेज है और किसके मैसेजेस देखने हैं और किसके मैसेजेस नहीं देखने। तो इस मसले को हल करने के लिए हम डिफरेंट कॉन्टैक्ट्स पर डिफरेंट रिंग ट्यून्स लगा सकते हैं, ताकि जैसे ही कोई रिंग ट्यून बजे तो हम उसे अंदाज़ा लगा लें या फिर हमें पता होगा कि किसका मैसेज हो सकता है या होगा। तो इसलिए हम जिस कॉन्टैक्ट्स पर चाहें उन पर डिफरेंट नोटिफिकेशन ट्यून लगा सकते हैं। तो आइए सीख लेते हैं। सबसे पहले आप अपने व्हाट्सएप को ओपन कीजिए। अभी हम नोटिफिकेशन रिंग ट्यून चेंज करेंगे। ये वो रिंग ट्यून चेंज होगी जो सब कॉन्टैक्ट्स की होगी। तो पहले सब कॉन्टैक्ट्स की रिंग ट्यून चेंज करना सीख लेते हैं। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद यहाँ 3 डॉट्स आप देख सकते हैं होंगे, इन पर क्लिक कीजिए और इसके बाद यहाँ सेटिंग पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आप यहाँ नोटिफिकेशंस पे जाइए और यहाँ से नोटिफिकेशन ट्यून पर क्लिक कीजिए। यहाँ से आप अगर चाहें अपने मेमोरी कार्ड या मोबाइल की स्टोरेज से भी कोई डिफ़ॉल्ट ट्यून लगा सकते हैं, बट इस वक्त जो मेरे मोबाइल की डिफ़ॉल्ट ट्यून्स हैं मैं उनमें से ही कोई एक सिलेक्ट करने वाला हूँ। इसे ओपन किया और आप देख सकते हैं इस वक्त जो डिफ़ॉल्ट ट्यून है वो है कैलेंडर नोटिफिकेशन के नाम से। इसे प्ले करके देखते हैं ये। तो अब इसे चेंज कर लेते हैं। ये अब ड्रीमिंग मैक्स ट्यून जो है ये सारे कॉन्टैक्ट्स पर अप्लाई हो गई है। अब यहाँ से बैक आते हैं। अगर आप किसी एक पर्सन पर ये ट्यून रखना चाहते हैं तो इस कॉन्टैक्ट को ओपन कीजिए जिस कॉन्टैक्ट पर भी आप रखना चाहते हैं और वहाँ पर ये 3 डॉट्स पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आप यहाँ से व्यू कॉन्टैक्ट पर क्लिक कीजिए और इसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं कस्टम नोटिफिकेशंस, इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आप देख सकते हैं क्योंकि हमने वो जो पहले रिंग ट्यून लगाई थी वो तमाम कॉन्टैक्ट्स पर लगी थी, इसलिए यहाँ पर भी वो ड्रीमिंग मैक्स ट्यून लग गई है। अब हम इसे चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए, मीडिया स्टोरेज, और यहाँ से हम इसकी रिंग ट्यून ये कैलेंडर नोटिफिकेशन की रख लेते हैं और उसके बाद ओके। तो आप देखिए कैलेंडर नोटिफिकेशन सिर्फ इस कॉन्टैक्ट की ही नोटिफिकेशन ट्यून लगी है। अगर हम वापस सेटिंग में जाकर देखें नोटिफिकेशंस तो यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन ट्यून ड्रीमिंग मैक्स ही डिफ़ॉल्ट लगी हुई है जो हमने पहले सेलेक्ट की थी। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपनी नोटिफिकेशन ट्यून को चेंज कर सकते हैं और अपने किसी भी कॉन्टैक्ट की नोटिफिकेशन ट्यून को चेंज कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियो अपने किसी मोबाइल से देख रहे हैं तो नीचे बेल के आइकन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आप ये वीडियो अपने किसी लैपटॉप या पीसी से देख रहे हैं तो यहाँ सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके भी आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन हासिल कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।